माननीय मंत्री जी से मैंने 6 दिसंबर को अनुपूरक मांग पर चर्चा की कि इस मद में आपने व्यवस्था नहीं किया है। तो इन्होंने मुझे कहा कि आपने पुनर्विनियोग की परिभाषा नहीं पढ़ी है। हमारे पास कई तरीके हैं, हम पुनर्विनियोग के माध्यम से दे सकते हैं। ये क्या है? हम पुनर्विनियोग के माध्यम से, ये क्या है माननीय? आप ही कुछ कर रहे हो और नहीं। मान्यवर, मुझे माननीय मंत्री जी ने पुनर्विनियोग की परिभाषा बताने का काम किया और उसके बाद चेक कराओ, ये चेक कराइए प्लीज। उसके बाद नहीं, एक मान्यवर, उसके बाद चेक कराइएगा। उसके बाद मैंने पुनर्विनियोग की परिभाषा पढ़ी तो निश्चित रूप से पुनर्विनियोग के माध्यम से उस विभाग के पूंजीगत व्यय से दिया जा सकता है, बचत से। तो मान्यवर, मैं आप चूंकि घोषणा है और माननीय मुख्यमंत्री जी की घोषणा है और एक योगी की घोषणा है, एक पीठ के पीठासीवर की घोषणा है, तो मान्यवर ऐसी स्थिति में उस घोषणा का पालन होना चाहिए। और माननीय मंत्री जी जो स्वयं वित्त विभाग के मंत्री हैं, इन्होंने भी कहा कि हम पुनर्विनियोग के माध्यम से भी दे सकते हैं।